गाइज आज हम BT Max के नेक बैंड की अनबॉक्सिंग करने वाले हैं। तब तक हम इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। आप वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो इसे हम अनबॉक्स करते हैं और आपको दिखाते हैं इसकी क्वालिटी क्या क्या है। तो गाइस सबसे पहले ये कंफर्टेबल बहुत अच्छा है, आपके कान में दर्द नहीं होगा और गाइस नेक में भी चुभेगा नहीं, मतलब दर्द नेक में भी नहीं होगा। इसे पहनते वक्त बहुत लाइट वेट है इसका। और गाइस साउंड क्वालिटी की बात करें तो गाइस साउंड क्वालिटी बहुत बेस्ट साउंड क्वालिटी है इसकी, बेस बूस्टेड साउंड है। और गाइस का एक बड्स गायब है, तो ये देखता हूँ उसके बॉक्स के अंदर शायद एक ईयरबड्स हो। तो गाइस हाँ, इसके अंदर गाइज इसका नॉर्मल चार्जिंग जैक है और गाइज वॉल्यूम का बटन दे रखा है आपको और बहुत सारे फंक्शन दे रखे हैं। तो गाइज साउंड क्वालिटी बहुत बेस्ट साउंड क्वालिटी है इसकी। तो गाइज बाय बाय एंड टेक केयर।